अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वकफा वसलाम अला इबादिही الذين اصطفى خصوصا على محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى اله واصحابه وامته اجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه اللهم ارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم حاضرین کرام سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے سلسلے کا پروگرام نمبر 6 انشاءاللہ شروع کرتے ہیں اور پچھلی دفعہ ہم نے قربانی کا واقعہ پڑھا تھا اور قربانی کے واقعے کے بعد سیدنا اسحاق علیہ السلام کی پیدائش کا قصہ بھی پڑھا تھا اور جس بات پہ ہم نے معاملہ اس وقت ختم ہوا تھا وہ یہ کہ اور وہ سبق چاہیے کہ دوبارہ دہرا لیں ایک دفعہ یا اس کو اس کی یاد تازہ کر لیں کہ اس دنیا میں ہر روز نہ جانے کتنے بچے پیدا ہوتے ہیں اور بڑے ہوتے ہیں اور مر جاتے ہیں اور اپنا ٹائم گزارتے ہیں دنیا میں ٹھیک ہے اور یہ خاص اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ اعزاز سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو دیا کہ ان کے نسل سے دو عظیم الشان قومیں وجود میں آئیں جو اپنے اپنے وقت میں اللہ کی پسندیدہ قوم رہی ٹھیک ہے اور جن کے سپرد دنیا کی امامت کی گئی پہلے ان کی نسل کے ایک حصے میں دنیا کی امامت کی گئی پھر جب اس کا ٹائم پورا ہو گیا اور انہوں نے اس امامت کے منصب کا حق ادا نہیں کیا پہلے کیا ایک زمانے میں کیا بھی پھر جب کرنا حق ادا کرنا چھوڑ دیا تو اللہ نے ان سے چھین کر ابراہیم علیہ السلام کی نسل کے دوسرے حصے کو یہ منصب امامت عطا فرمایا تو یہ ایسا نہیں ہے کہ ایسے ایک شخص کو اور اس کے دو لڑکوں کو چھانٹ کر نواز دیا گیا ہو بلکہ ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ سچی وفاداری کے کچھ ثبوت پیش کیے تھے انہوں نے کچھ ایسی زندگی گزاری تھی کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے جسے کہنا چاہیے لا زوال عدل اور حکمت اور جو انفائنائٹ ڈیوائن وزڈم ہے اللہ کا یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو ہر چیز کی حقیقت معلوم ہے تو اللہ کے نزدیک وہ اس قابل تھے کہ ان کو یہ اعزاز دیا جاتا اور انہوں نے اپنے عمل سے اس چیز کو ثابت کیا تھا یہ وہ بات جو ہمیں یاد رکھنی چاہیے بہرحال اور یہ جو ہے صرف اولاد ہونے کی بنیاد پر نہیں مل سکتا بلکہ اس کے لیے کچھ عمل کرنا پڑے گا اس اعزاز کے لیے اپنے عمل کو ابراہیم علیہ السلام کے عمل کے پیچھے چلانا ضروری ہے اب ہم آج ایک اور قصہ سنتے ہیں اسماعیل علیہ السلام بنو جرہم میں پلتے بڑھتے رہے مکہ مکرمہ میں آپ کو یاد ہوگا سیدہ حاجر علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام کے پاس بنو جرہم قبیلہ آ کے آباد ہو گیا اور وہاں ایک بستی سی بس گئی اس قبیلے کی اور وہ عرب قبیلہ تھا عربی ان کی زبان تھی ابراہیم اسماعیل علیہ السلام نے ان سے عربی زبان سیکھی اور عربی اور عبرانی قریب قریب ہیں ان کے اندر جو ہے کافی مماثلت بھی ہے بہرحال تو اسماعیل علیہ السلام نے ان سے عربی زبان سیکھی جوان ہوئے جب جوان ہوئے تو اپنی قوم میں یعنی بنو جرہم میں وہ بڑے محبوب ہوئے بنو جرہم والوں نے ان کو اپنی قوم کا ہی سمجھا اور ان بلکہ وہ ان میں بہت ہر دل عزیز تھے اور اسی میں ان کی شادی بھی ہو گئی اسماعیل علیہ السلام کی اور وہ وہاں رہتے تھے مکہ مکرمہ میں حرم جہاں آج خانہ کعبہ ہے تو اس وقت تو نہیں تھا تو اسی علاقے میں اسی ارد گرد اسی وادی میں وہ رہا کرتے تھے تو ایک دفعہ سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے اپنے بیٹے کو ملنے اور بعض علماء کا خیال ہے کہ یہ اسماعیل علیہ السلام کی جوانی کا یعنی شادی کے بعد کا واقعہ ہے اور غالباً اس وقت سیدہ حاجر علیہ السلام کا انتقال ہو گیا تھا بعض علماء کا یہ خیال ہے تو وہ تشریف لائے تو اسماعیل علیہ السلام کے گھر پہنچے دروازہ کھٹکھٹایا تو دروازے پہ ان کی اہلیہ محترمہ آئیں اور انہوں نے ابراہیم علیہ السلام نے ان سے پوچھا کہ بھئی آپ کے شوہر کہاں ہیں تو انہوں نے کہا میرے شوہر جو ہے وہ رزق کی تلاش میں کہیں باہر گئے ہوئے ہیں اور شاید
कब आएंगे पता नहीं, कल आएंगे परसों आएंगे, कोई टाइम नहीं था कब वापस आएंगे। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उन खातून से दरियाफ्त किया कि ये बताएं कि आपकी गुजर बसर कैसी हो रही है। ठीक है, इससे मालूम होता है कि काफ़ी अरसे के बाद आया करते थे, हो सकता है बीच में साल गुजर जाते हो फिर आते हो, मालूम ऐसा ही होता है, और मुहसरिन ने ये लिखा भी है। तो पूछा भाई आपकी कैसी गुजर बसर हो रही है, तो उस खातून ने कहा बस क्या बताएं बाबा जी, तंगी है, तुर्शी है, बड़ी सख्त मुशक्क़त है, आपको पता है इधर उगता तो कुछ है नहीं, और ये बड़ी सख्त किस्म की सरजमीन है, बस बड़ी मुश्किल से गुजारा कर रहे हैं, काफ़ी तंगी है, तकलीफ़ ही रहती है, बस करती हूँ मैं भी, मियाँ भी कहीं बाहर निकले रहते हैं, मैं गुजारा करती हूँ। इस तरह की उसने, उस खातून ने काफ़ी अपनी तंगी तुर्शी का शिकवा किया और कहा जी अच्छा नहीं, अच्छे बस ऐसे ही है, बस गुजारे चला रहे हैं। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा अच्छा जब आपके शौहर आए तो उनको मेरी तरफ़ से एक पैगाम दे दीजिएगा। तो अच्छा, खातून ने पूछा नहीं कि आप कौन हैं या क्या हैं, तो बस इतनी बात हुई, तो फरमाया कि आप मेरी तरफ़ से उनको एक पैगाम दीजिएगा कि अपने घर की दहलीज चेंज तब्दील कर लें। खातून को इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने यह बात फरमाई और वापस चले गए। कुछ देर बाद या कुछ दिन के बाद जब भी सैयदना इस्माईल अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए और पूछा कि भी क्या हाल है, क्या कोई मेरी गैर मौजूदगी में कोई आया था, तो उस खातून ने कहा, उनकी अहलिया ने, कि हाँ एक बाबा जी आए थे बूढ़े से, तो वो आपका पूछ रहे थे, तो ये उनका हुलिया था। तो इस्माईल अलैहिस्सलाम समझ गए, पूछा अच्छा उन्होंने कुछ कहा भी था, उन्होंने आपसे कुछ पूछा, कुछ कहा था, कुछ बात की थी, तो उन्होंने कहा हाँ मुझसे पूछा था, हालचाल पूछा था, तो आपने क्या कहा, इस्माईल अलैहिस्सलाम ने पूछा, आपने क्या जवाब दिया। तो खातून ने कहा जैसा गुजर रहा है वैसे ही जवाब दिया, और क्या इतनी मुसीबत से हम मुश्किल से गुजारा कर रहे हैं, कभी खाने को मिलता है कभी नहीं मिलता, कभी एक ही तरह की चीज़ों पर गुजारा करते हैं, और जो जैसे हमारे मुश्किल हालात है वैसे ही बताया, और क्या पता थी। तो इस्माईल अलैहिस्सलाम ने दरियाफ़्त फरमाया कि अच्छा उन्होंने जवाब में कुछ फरमाया था, तो कहती हाँ उन्होंने कहा था कि अपने घर की चौखट चेंज कर लेना, पता नहीं चौखट में क्या मसला है। तो हज़रत इस्माईल ने फरमाया कि जो भी अपनी बेगम से उन खिताब का तरीक़ा होगा, उनसे फरमाया कि वो मेरे वालिद थे और वो पैगाम देकर गए हैं कि आपको तलाक दे दो और आपको घर में रखो और आपकी जगह किसी और को ले आओ। ठीक है, ये मुझे हुक्म देकर गए, तो इसलिए अब आप जो है अपने घर जाइए। और इस्माईल अलैहिस्सलाम ने उनको तलाक देकर घर भेज दिया। ठीक है, क्योंकि उनके वालिद का ये हुक्म था अलैहिस्सलाम। अच्छा, जब तलाक दे दी तो बनू जुर्हम वालों ने उनसे कहा कि आप दूसरी हम किसी और खातून से शादी कर लें, और यही हुआ, उनकी उसी बनू जुर्हम में एक और खातून से इस्माईल अलैहिस्सलाम की शादी हो गई। अब शादी हो गई, फिर एक दिन इस्माईल अलैहिस्सलाम गए हुए थे कहीं बाहर अपने, यही इस तरह रिस्क की तलाश में कुछ करने जो भी था, कोई गए होंगे उस ज़माने में, तो बाद अपनी अगर अपने भेड़ बकरियों को और ऊँटों को भी चराना होता था तो काफ़ी दूर दराज वादियों में ले जाना पड़ता था। ठीक है, यही होता था ना, यहाँ तो मक्का मुकर्रमा में तो कुछ उगता नहीं है, उस इस वादी में तो कुछ भी नहीं था, वादिन गैर ज़ी ज़रईन है, जहाँ कुछ उगता नहीं है। तो वो गए हुए थे, फिर सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए और फिर दरवाज़ा खटखटाया, तो फिर उनकी जो नई अहलिया दूसरी अहलिया मुतरमा थी, उन्होंने दरवाज़ा खोला, पूछा जी कौन है, बताया, उन्होंने कहा जी अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम। तो पूछा आपके शौहर कहाँ हैं, तो उन्होंने कहा कि मेरे शौहर तो रिस्क की तलाश में बाहर गए हुए। तो उन्होंने पूछा अच्छा ये बताया, वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम सब देख लिया या सब आवाज़ से समझ लिया जो भी मामला होगा कि ये दूसरी खातून है, तो उन्होंने पूछा अच्छा ये बताएं कि आप लोगों की गुजर बसर कैसी हो रही है, कैसे गुजारा कर रहे हैं। तो उन खातून ने कहा अल्हम्दुलिल्लाह, हमारा बड़ा अच्छा गुजारा चल रहा है, बड़ी खैरियत और आफियत है। पहले उस खातून कहते हैं, बल्कि कहते हैं पहले उसने अल्लाह की हमद सना बयान किया, अल्हम्दुलिल्लाह कहा, अल्लाह की सना की, फिर कहा अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा गुजारा हो रहा है, बड़ी आफियत की ज़िंदगी है, कोई ख़तरे नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, और अल्लाह का बड़ा फजल है, और खाते पीते हैं सब, जब अल्लाह रिस्क देता है तो हम खाते भी हैं, खूब पानी भी है, सब चीज़ अल्हम्दुलिल्लाह, हमें तो कुछ हम बड़े अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, बहुत अच्छी हमारी ज़िंदगी बहुत अच्छी है। अब देखें हालात दोनों के बिल्कुल एक ही जैसे थे, वही घर था, वही शौहर था, वही मक्का की वादी थी, खाना पीना हर चीज़ वही थी, है ना। एक का ये एटीट्यूड था, एक का ये रवैया था कि शिकवा शिकायत, नऊज़ुबिल्लाह अल्लाह से शिकवा शिकायत,
जो शिकवा शिकायत करते हैं असल में अल्लाह से करता है कि भाई अल्लाह ताला ने मुझे दिया नहीं सही, नाऊज़ बिल्ला, गोया कि नाऊज़ बिल्ला अल्लाह ताला को नाऊज़ बिल्ला मालूम नहीं है कि मैं किसको क्या अता फरमाना है, तो ये तो अच्छी बात नहीं है। तो दूसरी जो थी वो भी बिल्कुल सेम टू सेम 100% उन्हीं हालात में रहती थी, उसने तो कहा बहुत अच्छा अल्लाह का बड़ा शुक्र है। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम खुश हुए, फरमाया अच्छा ये बताओ तुम लोग क्या खाते हो? अल्हम्दुलिल्लाह गोश्त खाने को मिलता है। अच्छा और पीते क्या हो? जी पानी पीते हैं, गोश्त भी है और पानी है, इधर है जमजम तो खुरा था। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा अच्छा मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ कि वो आपके गोश्त और पानी में बरकत अता फरमाए, आपके गोश्त में और पानी में अल्लाह करे बरकत हो। तो हदीस में आता है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उन दिनों उनके पास गल्ला तो होता ही नहीं था, ठीक है, गल्ला जो होता है सब्ज़ियाँ तरकारियाँ दालें ये चीज़ें होती नहीं थी, ठीक है, वरना आप गल्ला के लिए भी ये दुनिया में होती थी, मक्का मुकरमा में नहीं होती थी, मुराद ये कहने की। तो अगर वो होता तो आप गल्ले के लिए भी दुआ बरकत फरमाते, ठीक है। और ये भी उलमा ने लिखा है कि अगर अहले मक्का के सिवा कोई और लोग सिर्फ गोश्त और पानी पे गुजारा करना है चाहे तो नहीं कर सकेंगे, लेकिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ जो है वो उसके असर से अगर मक्का के लोग सिर्फ गोश्त और पानी पे भी गुजारा करें तो उनका गुजारा हो जाएगा, क्योंकि ये उनको सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ है। अच्छा वो तो अच्छा वो ये बात कर दुआ दी उन्होंने उनको पहले, फिर कहा अच्छा एक काम करना, मैं तो वापस जा रहा हूँ, तो मैं काम करना कि जब तुम्हारे शौहर वापस आए तो कहना कि और मेरे बारे में पूछें तो कहना कि वो कह रहे थे कि अपने घर की दहलीज को बरकरार रखना, बस एक कोड वर्ड्स में पैगाम दे गए कि भाई अपने घर की दहलीज को कायम रखना, जैसी है वैसे रहने देना। तो खैर वो चले गए कह के। तो मेरी आवाज़ आ रही है आप लोगों को? ठीक है, अच्छा अगर ना आए तो फिर मैसेज भेज दें। तो उन्होंने खैर चले गए इब्राहिम अलैहिस्सलाम, तो चले गए इस सैयदना इस्माईल अलैहिस्सलाम वापस आए, फिर वही सवाल जवाब हुआ, पूछा भी कि मेरी गैर मौजूदगी में आया था? तो उन्होंने कहा हाँ जी, उन बेगम साहब ने फरमाया एक बड़ी अच्छी सूरत वाले बुज़ुर्ग तशरीफ़ लाए थे, बड़े ही अच्छे थे, बड़े ही नूरानी चेहरा था उनका और बड़े ही यानी अच्छे सीरत वाले और उनकी शख्सियत बहुत अच्छी थी। पहले तो उन्होंने उनकी बहुत तारीफ़ की, रिवायत में आता है कि उनकी बहुत तारीफ़ की और उनके ज़ाहिर की भी और इसकी बात की भी कि उनका रवैया और अंदाज़ और बातचीत जो थी बहुत शफीक और बहुत अच्छे बुज़ुर्ग लग रहे थे। इस्माईल समझ गए कि मेरे वालिद का तذکرہ हो रहा है। अच्छा पूछा फिर तो उनसे आपकी कोई बातचीत हुई? तो बेगम ने बताया हाँ उन्होंने मुझसे ये पूछा और मैंने उनको ये जवाब दिया। तो उन्होंने दरियाफ़ फरमाया कि वो कोई पैगाम दे रहे थे? तो खातून ने कहा हाँ वो कह रहे थे कि घर की दहलीज को कायम रखें। तो फिर इस्माईल अलैहिस्सलाम ने उनको बताया कि वो मेरे वालिद थे और वो पैगाम दे कर गए कि आपको मैं अपने साथ ही रखूँ और आप मतलब ठीक हैं, आपको पास कर गए, यानी कि आपको अप्रूव कर गए कि ठीक है ये खातून ठीक है, ये वाली अच्छी खातून है। अब देखें ये बड़ा अहम वक़्त है, दोनों औरतों के बिल्कुल एक हालात हैं और दोनों के रवैये में ज़मीन आसमान का फ़र्क है, और उस औरत को पहली वाली औरत को अपनी नाशुकरी की वजह से, उसने नाशुकरी की, उसको इतनी अजीम शान नेमत जो हासिल थी कि वो एक नबी की बीवी थी, ये ख्याल ही नहीं उसको कि मुझे अल्लाह के एक पैगंबर की बीवी हूँ, एक पैगंबर की बहू हूँ, हैं अंबिया के ख़ानदान में मेरा रिश्ता है, ठीक है, उस नेमत की उसने नाकदरी की, अल्लाह सुबहान तआला ने उससे वो नेमत वापस ले ली। जो नेमत की नाकदरी करता है उससे नेमत छिन जाती है जो नाशुकरी करता है, और दूसरी खातून जो थी उसने शुक्रगुजारी का रवैया अख्तियार किया तो अल्लाह ने उसको रहते दुनिया तक के लिए बरकत अता फरमाई, है ना। अब दुनिया में भी उस इस्माईल की वो बीवी हुई और इंशाल्लाह आखिरत में भी उनकी अहलिया होंगी, इससे बढ़कर क्या फ़ायदे का सौदा होगा, है ना। तो ये बहुत बड़ी बात है जो और उस खातून के पास ये सर्टिफिकेट है कि अल्लाह के पैगंबर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उनको अप्रूव किया है, छोटी बात नहीं है, बहुत बड़ा एजाज है, बहुत बड़ी बात है कि वो कह कहेंगे ठीक है ये ठीक है फिट है बिल्कुल सेट है। तो ये जो है मामला बड़ा ही अहम है। जब मैंने ये वाक़या पढ़ा तो मैं सोच रहा था कि थोड़ा सा हम इस बात पे गुफ्तगू करें कि हमें कसरत से शुक्र अदा करना चाहिए, ठीक है, हमें कसरत से शुक्र अदा करना चाहिए। शुक्र बज़ात खुद एक अजीम इबादत है, बल्कि बाज़ उलमा का कौल है अशुक्र निसफुद्दीन, शुक्र आधा दीन है, ठीक है, बाज़ उलमा का यह कौल आता है, और क़ुरान करीम में 67 दफ़ा शुक्र या उससे जो मुश्तक अल्फाज हैं वो यानी जो शुक्र से मिलती किस
उस लफ्ज़ से निकले हैं, मसलन शाकिर, तशकुरून, यशकुरून, शाकिरीन, मशकूर, ठीक है, ये सारे जो अल्फाज हैं, शुकूर, ये 67 दफ़ा कुरान में है, 67 दफ़ा कुरान करीम में ये अल्फाज हैं। यानी अल्लाह सुबहान तआला के नज़दीक ये बड़े अहम मौजू है, ये बड़ी अहम बात है, ये शुक्र का जो टॉपिक है। और मैं मुख्तसर अर्ज़ करूँगा, ये तो बहुत बहुत बड़ा टॉपिक है, पूरे इस पर घंटा या उससे ज़्यादा भी बात हो सकती है, और कुरान करीम में बहुत तफसील है और अहादीस में उससे ज़्यादा है, लेकिन मैं सिर्फ मुख्तसर चंद मिनट इस पर लेना चाहूँगा, ये बहुत अहम बात है। पहली बात यह कि शुक्र की तारीफ़ क्या है। तारीफ़ यह है कि इस, और वो इस तारीफ़ इब्नुल क़य्यिम रहमतुल्लाह ने बयान की है, वो कहते हैं कि शुक्र के तीन अज्ज़ा है। पहला जुज़ है कि ज़बान पर अल्लाह का शुक्र और हम्द जारी हो, शिकवा शिकायत ना करो, बल्कि हर हालत में कहो अल्लाहुम्मा लकल हम्दु व लकल शुक्र, ठीक है, नंबर वन, ये पहला जुज़ है। दूसरा जुज़ है कि दिल अल्लाह की मोहब्बत और एहसान मंदी से भरा हुआ हो, हम अल्लाह के एहसान शनास हो, हमारा दिल अल्लाह के एहसान को मानता हो, ये दूसरा जुज़ है। और तीसरा जुज़ ये है कि जवारह से, यानी हमारे इंसान के अमल से इताअत और फर्माबरदारी ज़ाहिर हो। ये तीन अज्ज़ा मिलके असल शुक्र बनता है, ठीक है, तीनों चीज़ें होनी चाहिए। और याद रखें, शुक्र जो है ख़ुद अल्लाह सुबहान व तआला की अपनी सिफात में से एक सिफत है, अल्लाह सुबहान व तआला ख़ुद शुक्र करता है कि नहीं, शुक्र फरमाता है कहना चाहिए। और अल्लाह के असमाउल हुस्ना में अश्शुकूर भी है और गालिबन अश्शाकिर भी है कि नहीं, इन अल्लाह शाकिरुन अलीम, अल्लाह कुरान में फरमाता है, और शकूर गालिबन शकूर भी है, ठीक है। तो अब ठीक है, वल्लाहु शकूरुन हलीम भी आता है कुरान में, और फ़इन्नल्लाह शाकिरुन अलीम भी आता है, ठीक है। तो ये कुरान करीम में दोनों चीज़ें आती हैं। तो और जब अल्लाह सुबहानहु व तआला के लिए शुक्र का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, तो मुराद होती है कदरदानी करना, किसी की भलाई को रिकग्नाइज़ करना है, कदरदानी। और जो शख्स अल्लाह सुबहानहु व तआला का शुक्र नहीं करता, जो शख्स अल्लाह सुबहानहु व तआला का शुक्र नहीं करता, वो हकीकतन अल्लाह की नाकदरी करता है। अगर हम नाशुक्री करते हैं तो असल में हम कह रहे हैं कि अल्लाह नाउज़ुबिल्लाह नाउज़ुबिल्लाह, अल्लाह ताला अल्लाह आपको नहीं पता कि हमें क्या मिलना चाहिए और क्या नहीं मिलना चाहिए, नाउज़ुबिल्लाह, ये बात है ना। जो शख्स अल्लाह से, अल्लाह की देन पे नाराज़गी का इजहार करता है, वो असल में अल्लाह ताला की तकसीम पर नाखुश है, उसका ख्याल है कि वो बेहतर होता तो बेहतर तकसीम कर लेता, ठीक है। तो ये बहुत खौफनाक बात है। और शुक्र का अल्लाह सुबहानहु व तआला ने हुक्म दिया है, फ़ज़कुरूनी अज़कुरकुम, तुम मुझे याद रखो मैं तुम्हें याद रखूँगा, तुम मुझे याद करो मैं तुम्हें याद करूँगा, दोनों माने ठीक हैं। वश्कुरूली वला तकफुरून, और मेरा शुक्र अदा करो और कुफर मत करो। शुक्र की ज़िद क्या है, कितनी बड़ी बात है, शुक्र की ज़िद क्या है, कुफर है। ये कुफर है जिसे हम उर्दू में कहते हैं कुफरान नेमत, उस माने में है, लेकिन मेरा लफ्ज़ वही है, और ये बड़ा खौफनाक लफ्ज़ है, ठीक है। और अल्लाह सुबहान तआला ने यहाँ ही सिखाया है कि शुक्र कैसे करे आदमी, कि अल्लाह को याद रखे, अल्लाह को कसरत से याद करे। जो आदमी अल्लाह को कसरत से याद करेगा, और वो जो है अल्लाह का शुक्रगुजार बन जाएगा, उसके दिल में, मैं वर्स करता हूँ कि वो कैसे बनेगा, वो थोड़ा सा हम टाइम उस पर लेंगे, लेकिन ये कि अल्लाह को कसरत से याद करना, ये शुक्र के लिए बहुत अहम चीज़ है, सबसे अहम, वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट वेज़ कि आदमी उससे अल्लाह को याद रखे। अच्छा, आवाज़ आ रही है। अच्छा, अल्लाह ताला ने अपने अंबिया को नाम लेकर हुक्म दिया, कुम मिनश्शाकिरीन, मूसा अलैहि सलाम को अल्लाह ने फरमाया, और भी नूह अलैहि सलाम के बारे में फरमाया इन्नहु काना अब्दन शकूरा, दाऊद अलैहि सलाम के बारे में भी यही फरमाया, और भी इअमलू आल दाऊद शुक्रा, ऐ आल दाऊद अल्लाह का शुक्र अदा करो, ठीक है। तो इसी तरह ने खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सूरह ज़ुमर में हुक्म फरमाया कि शुक्रगुजार बंदे बनो, शुक्र अदा करो, ठीक है। और इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में सर्टिफिकेट दिया अल्लाह ने, शाकिरल लिअनअमिह, सूरह नहल में, कि वो अल्लाह ताला की इन नेमतों के शुक्र करने वाले बंदे थे, ठीक है। और जो शख्स शुक्र करेगा उसको चंद चीज़ें हासिल होंगी, चंद फ़ायदे हासिल होंगे, हम में से हर शख्स चाहता है फ़ायदे हासिल हों। पहला फ़ायदा ये हासिल होगा
कि अल्लाह आपसे राज़ी होगा, वइन तशकुरू यरदहु लकुम, अगर तुम शुक्र अदा करोगे अल्लाह तुमसे राज़ी होगा, ठीक है, सूरह ज़ुमर में आता है। और दूसरी ये कि तो अल्लाह राज़ी हो गया तो सारे मामले हल हो गया, फिर हम चाहते हैं भी हमें अल्लाह अज़ाब ना दे, तो अल्लाह फरमाता है मा यफ़अलुल्लाहु बिअज़ाबिकुम इन शकरतुम व आमनतुम, अल्लाह को क्या पड़ी है तुम्हें अज़ाब दे अगर तुम शुक्र करो और ईमान वाले बनो, तो जो शख्स शुक्र गुज़ार होगा कसरत से शुक्र अदा करेगा अल्लाह पाक उसको अज़ाब नहीं देगा, उठते बैठते कहा करे अल्लाहुम्म लक अलहम्द व लक शुक्र, ठीक है। और हर शख्स चाहते हैं भी मेरे पास आज ये नेमतें, ये मेरी नेमतें ख़त्म ना हों बल्कि और बढ़ें, है ना, हर शख्स ये चाहता है ना, जो भी नेमतें मेरे पास हैं वो और बढ़ जाएँ और मुझे और ज़्यादा मिलें। तो अगर आप चाहते हैं आपको नेमतें ज़्यादा मिलें तो क्या करें, शुक्र अदा करें, ला इन शकर तुम ला अज़ीदन्नकुम, अगर तुम शुक्र अदा करोगे तो मैं तुम्हें और ज़्यादा अता फरमाऊँगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें कहाँ से मिलती हैं, ये सारी चीज़ें शुक्रगुजार बंदा बनने से मिलती हैं। मैं आपको एक और बात कहता हूँ कि आज के ज़माने में जो इतनी ज़्यादा नफ्सियाती बीमारियाँ हैं, साइकेट्रिक इलनेसेस जो हैं, इनका बिलअमूम जो सबब होता है वो शुक्र की कमी होती है, ठीक है। शक्कर की ज़्यादती से शुगर हो जाती है और शुगर की कमी से नफ्सियाती बीमारियाँ हो जाती हैं, है कि नहीं, बड़ी अहम बात है ये। तो ये शक्कर से बोला था शुगर जो होती है, तो वो ये उससे बड़ी बीमारी है, और शुक्र की कमी से ना शुक्र हो जाने से या सही तरह शुक्र अदा ना करने से नफ्सियाती बीमारी होती है। आपको मैं उसकी उसकी उसका आपको दलील देता हूँ, सहाबा कराम तो एंटी साइकेट्रिक मेडिकेशन नहीं खाते थे, सहाबा के दौर में तो प्रोजैक नहीं होती थी और सिटालोप्राम नहीं होती थी और SSRIs जो नए नए ग्लोक्सिडीन ये सारी जो पूरी दवाइयाँ हैं इनमें से एक भी नहीं थी, ये तो आज इस सदी में बनी है, है ना। तो सहाबा तो दवाइयाँ नहीं खाते थे, सहाबा कराम और सहाबियात रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमईन एंटी डिप्रेसेंट्स नहीं खाते थे, उनको खाने नहीं पड़ते थे। अब या तो उसकी ये वजह थी कि सहाबा के ज़माने में शायद गम और परेशानियाँ और मुश्किलात नहीं होती होंगी, है ना, या तो उनके ज़माने में मुश्किलात और परेशानियाँ नहीं होती होंगी, बड़े मज़े की उनकी ज़िंदगी होंगी, है ना, ऐसी बात है, कैसी बात है, ठीक है। असल बात क्या है, असल बात यह है कि हर वो मुश्किल और परेशानी जो हम देखते हैं आज दुनिया में वो और उससे बदरजहा ज़्यादा सहाबा ने और सहाबियात ने बर्दाश्त की है कि नहीं। हमने अल्लाह की राह में वो सब तकलीफ़ें नहीं देखी जो सहाबा और सहाबियात ने अल्लाह की राह में देखी है कि नहीं, इज़ दैट ट्रू, ये सच है। सहाबा ने हमसे बहुत, हम में से अल्लाह पाक हमें माफ़ फरमाए, देखी है बाज़ लोगों ने, अल्लाह उनके लिए दर्जात बुलंद फरमाए और कबूल फरमाए, मैं एक आम बात कर रहा हूँ कि बिलअमूम आज हम लोगों की ज़िंदगी आरामदेह हैं बहुत, और जो जो तकलीफ़ें सहाबा ने बर्दाश्त की हैं वो हमने उसमें से कुछ भी नहीं देखा, तो हार्डली, ठीक है। उन्होंने उतनी माली तंगी देखी है जो हम, जिसमें से हमने कुछ भी नहीं देखा, उन्होंने फाके भी देखे, माली एतबार इतनी तंगी कि फाको एक दिन नहीं मुसलसल कई कई दिन फाके आते थे, देखा है ना, ऐसे फाके देखे हैं कि भूख से बुरा हाल हो के तो घर से निकलते थे कि शायद कुछ खाने को मिल जाए, और नहीं मिलता भी, नहीं भी मिलता था बाज़ों का, ठीक है। और मुआशरे में नक्कू बनना और बेइज्जती कराना बहुत देखा उन्होंने, और ज़िल्लत उनके साथ की जाए, उनका मजाक उड़ाया जाए, बहुत देखा, ठीक है। और जिस्मानी तशद्दुद और तरह तरह के जिस्मानी अजाब, जिसको उर्दू में कहते हैं तअज़ीब, कि खूब उन्होंने उनको तरह तरह के अजाब पहुँचाए गए, है ना, आग से जलाया भी गया और मारा पीटा भी गया और पत्थर भी मारे गए और दुनिया के हर तरह के उनके साथ जिस्मानी तकलीफ़ें पहुँचाई गई, ये सब भी देखा। फिर उनके प्यारों की वफातें भी हुई अल्लाह की राह में, हज़रत अम्मार बिन यासर उनकी वालिद वालदा दोनों फ़ौत हुए अल्लाह की राह में, एक वालदा शहीद हुई, वालिद हुए सख्तियाँ झिलते झिलते फ़ौत हो गए, और वो तो जिहाद फी सबीलिल्लाह का ज़माना था, तो वो तो हर एक के कोई ना कोई प्यारे जो थे रिश्तेदार करीबी वो उनकी शहादतें होती थी, है ना, किसी का बाप शहीद है, किसी का बेटा, किसी का भाई, किसी का शौहर, अल्लाह की राह में कसरत से शहादतें होती थी, ठीक है। हाँ, गम होता था, ये नहीं था गम नहीं होता था, उनको गम होता था, दो रहा, दो तीन दिन रहा, चार दिन रहा, उसके बाद वो लोट पोट के ठीक हो जाते थे, है ना, दवाई नहीं होगी, प्रोलॉन्ग डिप्रेशन में नहीं जाते थे कि अब डिप्रेशन चल रही है और जनाब ठीक ही नहीं हो रही इलाज के बगैर। हाँ, ये आखिरी जुमला शायद मेरा ठीक नहीं है, इलाज था उनके पास, इलाज था डिप्रेशन का, गम का जो इलाज है, सबसे पहले तो अल्लाह को इंसान का गम में एक हद से बढ़ जाना पसंद नहीं है, अल्लाह पाक कुरान में फरमाता है ला तहज़न, बार बार फरमाता है ला तहज़न,
और जो हुज़न है वो किसकी तरफ से होता है, इन्नम नजवा मिन शैतान लियहज़ुन अल्लज़ीन आमनू। तो ये जो शैतान है वो पसंद करता है कि ईमान वाले हुज़न में मुब्तला हो जाए। अल्लाह पाक इंसानों मोमिनीन के लिए हुज़न को पसंद नहीं फरमाता, क्योंकि जब आदमी एक ज़्यादा एक एतदाल की हद से ज़्यादा गमगीन होता है फिर उसके काम करने की सलाहियत ख़त्म हो जाती है, फिर वो खुद ही एक मुसीबत, बेचारा खुद भी मुसीबत में पड़ता है और अपने इर्द गिर्द वालों को भी परेशानी में डालता है, है ना। तो ये अच्छा, ये अल्लाह पाक ये भी फरमाते हैं लिकै ला तअसौ अला मा फातकुम, है ना, वला तफ़रहू बिमा आताकुम। अल्लाह कहते हैं ये तो मैं तुम्हें बता ही इसलिए रहा हूँ कि तुम्हारे से कोई चीज़ छिन जाए तो मायूसी में मुब्तला मत हो जाओ। तो डिप्रेशन और साइकेट्रिक इलनेसेस जो हैं ये गम और मायूसी है, नहीं और क्या है। तो ये मोमिनीन के लिए ये बीमारियाँ उसूलन नहीं है, अल्लाह पाक हमारे ये बड़ा बोल मैं हमारे सामने मेरे सामने ना लाए और हमें से किसी को भी ना मिले, लेकिन अगर हमारा ईमान का मतलूबा लेवल हो तो सहाबा वाले को तो ये चीज़ें पेश नहीं आती थी। मुजाहिदीन फी सबीलिल्लाह को डिप्रेशन नहीं होता, याद रखें, ठीक है, शहादतें होती हैं, उनको बड़ी बड़ी तकलीफ़ें बर्दाश्त करते हैं लेकिन डिप्रेशन में नहीं जाते। डिप्रेशन में कौन जाते हैं? हाँ, कुफ्फार के फौजी जाते हैं। कुफ्फार के फौजियों का उनका पूरा एक डिसऑर्डर है, उसका नाम है PTSD, पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर। वो यही उसमें यही डिप्रेशन है और तरह तरह के मसाइल होते हैं, फिर वो बेचारे परेशान होते हैं, दवाइयाँ खाते हैं और बड़े बड़े मसाइल करते हैं, गड़बड़े करते हैं, ठीक है। तो वो जो उनके फौजी हैं उनको होता है, मुजाहिदीन अल्लाह के मुजाहिदीन को कैसा डिप्रेशन, कैसा गम। तो इसकी वजह यह है, उसकी वजह क्या है, क्यों नहीं होता, इसलिए कि उनके पास सबसे बेहतरीन एंटी डिप्रेसेंट अल्लाह से ताल्लुक़ और आखरत के अंदर सख्ती से जमा हुआ तसव्वुर, आखरत के अंदर पूरा बेहतरीन यकीन, ऐसा यकीन गोया वो आखरत को देख रहे हैं। उनका एक पाँव दुनिया में होता था और एक पाँव आखरत में होता था, ठीक है, आखरत के बगैर वो कदम नहीं उठाते, एक कदम नहीं उठाते। तो ये अगर हमें नसीब हो जाए, अल्लाह पाक हमें नसीब फरमाए, जैसा सहाबा को आखरत का यकीन था और जैसा अल्लाह के साथ उनका ताल्लुक़ था, अल्लाह से और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, तो फिर दुनिया का कोई मुश्किल ऐसी नहीं है जिससे इंसान निपट ना सके। अल्लाह पाक हमें नसीब फरमाए। और कुरान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक दुआ है, वला तजअल दुनिया अकबर हम्मिना, दुनिया मेरा सबसे बड़ा गम ना बन जाए, मेरी सबसे बड़ी फिक्र की चीज़ दुनिया ना बन जाए, ठीक है। तो ये पहली बात। दूसरा एक दुआ है जो मैं चाहता हूँ कि हम में से हर सब सीखे, तबरानी में दुआ है, उन्होंने तबरानी ने उसको सही कहा है, अस्सयूती ने भी सही कहा है, इब्न उसैमीन ने इसकी तायद की है, गो के शेख अल्बानी ने उसको ज़ईफ़ कहा है, मगर इस बहुत आला दुआ है। मुझे मेरे मामू मरहूम ने सिखाई थी रहमतुल्लाह, और दुआ सुन लें, अल्लाहुम्मा जअलनी सबूरम वजअलनी शकूरम वजअलनी फ़ी ऐनी सगीरम वफ़ी अयुनि नास कबीरा। ए अल्लाह मुझे बना दे बहुत सब्र करने वाला और बहुत शुक्र करने वाला, और मुझे अपनी आंखों में छोटा बना दे और इन लोगों की आंखों में बड़ा बना दे, ठीक है। ये बहुत बेहतरीन दुआ है, बहुत आला दुआ है। कोशिश करें कि नमाज के बाद एक दफ़ा पढ़ लें, ये जब याद आए तब पढ़ लें, और हर नमाज के बाद पढ़ें, बहुत खूबसूरत दुआ है और दुनिया आखरत में फ़ायदे की दुआ है। इंशाल्लाह अल्लाह पाक इसमें बहुत बरकत इंशाल्लाह अल्लाह ने रखी है। बहरहाल मैं आपको सुनाना चाह रहा था, देखें बहुत मशहूर वाक़ है, हम में से हर आदमी ने सुना हुआ है, और वो वाक़ है कि एक लड़का था छोटा सा, चंद साल के होंगे, जैसे छोटा सा लड़का सा होता है, बिल्कुल छोटे से ही थे, उनका नाम था अबू उमैर, और वो उम्मे सलीम और अबू तलहा रज़ी अल्लाह अन्हुमा के बेटे थे, ठीक है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके साथ मज़ाक फरमाते थे, अब या अबा उमैर मा फ़अल नुमैर, है ना, ये बड़ा मशहूर जुमला है कि अबू उमैर तुम्हारे चिड़िया के बच्चे को क्या हुआ, उनका चिड़िया का बच्चा मर गया तो बेचारे गमगीन बैठे हुए थे, छोटे से बच्चे थे। फिर कुछ दिन बाद क्या हुआ, वो बीमार हो गए, कुछ अरसे बाद वो बीमार हो गए, और उनके वालिद सुबह घर से निकले तो वो बीमार थे और काफ़ी ज़्यादा बीमार थे, और किसी वक्त दिन में उनका इंतकाल हो गया, वो बच्चा फौत हो गया। और शाम को अबू तलहा वापस तशरीफ़ लाए तो बेगम साहबा से पूछा उम्मे सलीम रज़ी अल्लाह अन्हा से कि वो मेरे उसका क्या बना, बच्चे का क्या हाल है, तो उन्होंने फरमाया अब सुकून से है, ये जवाब दिया, अब वो सुकून में है, ठीक है। और ख़ुद बनाव सिंघार किया और अपने शौहर के साथ रात बसर की, और जब सुबह हुई तो फिर शौहर से पूछा कि एक बात बताएं, अगर कोई हमारे पास अगर कोई शख्स किसी के पास कोई अमानत रखवाए और फिर बाद में वापस कह के वापस कर दो, तो इस शख्स को नाराज़ तो नहीं होना चाहिए।
अबू तलहा ने कहा, अबू तलहा भी जा रहा हूँ क्या पता कि बेगम साहबा ये सवाल क्यों कर रही हैं, ठीक है वो उन्होंने कहा हाँ लो भाई किसी की अमानत है तो उसको वापस करनी है, ऐसी क्या बात है, इसमें बुरा मनाने की क्या बात है ना, नाराज़ तो होना नहीं, इस पर क्यों नाराज़ होना चाहिए। तो उन्होंने कहा कि फिर ऐसा करें कि अल्लाह ने हमारे पास वो एक बच्चा अमानतन दिया था अल्लाह ने, वो कल अल्लाह ने वापस ले लिया मुझसे, वो हमसे वापस ले लिया, तो यानी बताया कि भाई वो बच्चा हमारा जो था वो उसका इंतकाल हो गया। अब ये कौन बता रही है, सबसे ज़्यादा गम किसी बच्चे के फौत होने का किसको हो सकता है, और गम और डिप्रेशन और सब कुछ जो होता है, माँ से बढ़ कर तो कोई मोहब्बत नहीं करता है ना, तो वो माँ ऐसी अल्लाह वाली है उस, क्योंकि वो अल्लाह को देख रहा, उसने कहाँ लेके गई इस मामले को अल्लाह के पास ले गई, और उसको पता था कि भाई इसमें मेरे लिए बहुत अजर है, बच्चा फौत हुआ है तो वो आखिरत के लिए तोशा बना है, बहुत फ़ायदे की अल्लाह पाक ने उसे बहुत उसमें भी अजर रखा है बहुत बड़ा। बहरहाल और बहरहाल अल्लाह का माल है, अल्लाह का माल है, अल्लाह ने लिया, नाराज़ होने की क्या बात है। तो यही हुआ, फिर वो दोनों जो हैं वो हज़रत अबू तलहा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए, सारा वाक़िया बताया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तारीफ़ फरमाई, दुआ फरमाई, और फिर अल्लाह ने उनको एक और बेटे दिए जिनका नाम अब्दुल्ला रखा गया, और उनसे उनकी नस्ल चली, और वो बहुत सालेहीन में से थे, बहुत अच्छे वालदैन के फरमाबरदार और बहुत अच्छे शख्स थे। तो ये अब देखें इतना बड़ा मामला पेश आया, मैंने एक मिसाल सुना रहा हूँ, सहाबा की बेशुमार मिसालें हैं, लेकिन वो अल्लाह की बंदी जो है उसने नाशुक्री नहीं की, उसने शिकवा नहीं किया, मेरा एक छोटा सा बच्चा था उसको पकड़ के नाउज़ुबिल्लाह, लोग तरह तरह के शिकवा शिकायत करते हैं, हमारा क्या, लोग कहते हैं हमारा क्या कसूर है, ये बातें मैंने खुद सुनी हैं, हमारा क्या कसूर था जो खुदा ने हम पर यह मुसीबत डाली, मैंने अपने कानों से सुनी इस तरह की बातें, मेरे दिल में तय कि कहूँ कि अगर अल्लाह ताला ने आपको कसूर बताना शुरू कर दिया तो आप मज़ीद काफ़ी बुरी तरह रुसवा होंगे, ठीक है, ये कह सकता है कोई, हम में से कोई कह सकता है कि मेरा क्या कसूर था, मैं तो कभी नहीं कहूँगा भाई मेरा, मुझे तो पता है सैकड़ों कसूर पता है, एक की क्या बात करते हैं, तो नाउज़ुबिल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह। तो शुक्रगुजार बनने का तरीका यह है कि अल्लाह की नियमतों को कसरत से याद करें, और अल्लाह ताला ने हमें ईमान अता फरमाया, ऐसे ख़ानदान में पैदा किया जो दीन को पसंद करता है, अमल हमारा जैसा भी है लेकिन दीन को पसंद तो करते हैं, ठीक है ना, मॉड स्कॉट किस्म का तो ख़ानदान अल्लाह के फजल से हमारा, अल्लाह का शुक्र नहीं है, कुफार का नहीं है, कुफार का ख़ानदान नहीं है, ये जो बड़े बड़े हमारे सियासी लीडर हैं नौज़ बिल्ला, उनमें से किसी में नहीं अल्लाह ने हमें पैदा कर दिया उनके ख़ानदानों में, या जो हमारे आम मुआशरों में जो है बेदीन घराने हैं, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने उनमें से हमें नहीं पैदा किया, या जो ऐसे किसी कहीं और पैदा करता जहाँ दीन की खबर ही ना होती, अल्लाह रसूल को जानते ही ना होते, अल्लाह पाक ने एहसान किया। फिर जिस्म जान की बेशुमार क़ुव्वतें, आप ज़रा गिनना शुरू करें तो आप गिन नहीं सकते, इन तउद्दु निअमतल्लाह ला तुहसुहा। तो ये हमें, और इसका आखिरी और सबसे बेहतरीन नुस्खा ये है कि दुनिया में ख़ुद से नीचे वाले को और कमतर को देखें, और देखें भी किसको आपसे कम मिला, आपके आपसे कम ला तादाद लोग हैं, और हर रोज़ आपको कई लोग मिलेंगे जो दुनिया में आपसे कम है, उनको देखें, ज़्यादा वाले को ना देखें, ठीक है, ये मत सोचें कि ये जो है ये गखड़ प्लाजा मेरा क्यों नहीं है, मेरा क्यों नहीं है और ये गखड़ता क्यों है, ठीक है, या ये जो सुपर स्टोर है ये किसी और का जो है क्यों है, मेरा क्यों नहीं है, इस तरह की बातें ना सोचें, अल्लाह ने मुझे और पैसे क्यों नहीं दिए, ठीक है, ये अल्लाह ताला ने मुझे और ज़्यादा जो है ना मेरा कद ऐसा क्यों नहीं रखा और मेरा रंग ऐसा क्यों नहीं रखा, जो अल्लाह ने रखा है, जो भी रखा है अल्लाह ने, अल्लाह का शुक्र करें, और देखें कि जो जो आपसे कमतर हैं, कमतर ज़्यादा हैं, बेशुमार हैं, नंबर वन। और दीन में अपने से ऊपर वाले को देखें, यह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है कि दीन में उसको देखें जो हमसे बेहतर है, और वो बहुत ज़्यादा है, और वो असली फिक्र की बात है, लोग तो बाजी ले गए और हम अपने बैठे हुए, तो ये हमें इस पे परेशान होना चाहिए कि भाई दीन में काश हम कुछ अपनी बेहतरी कर सकें, उसकी फिक्र करें, ठीक है। और एक आखिरी बात ये कि दूसरे इंसानों का भी कसरत से शुक्र अदा किया करें, जिससे कोई ज़रा सा भी आपको हल्का सा भी फ़ायदा पहुँचे उसको बहुत दफ़ा जज़ाकल्लाह खैर, शुक्रिया, दुआएं दें, आदत बना लें, हर शख्स का कसरत से शुक्र अदा करें, क्योंकि अल्लाह के रसूल फरमाते हैं ला यशकुरुल्लाह मल्ला यशकुरुन्नास, वो शख्स अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करता जो इंसानों का शुक्रिया नहीं अदा करता, ठीक है, तो शुक्रिया कसरत से किया करें लोगों का। चलें जी, अब हम आगे चलते हैं, ये तो हमारा मौजू एक मौजू का ज़मीनी मौजू था, अब हम आगे चलते हैं, इब्राहीम अलैहिस्सलाम के मामले पे वापस आते हैं। अच्छा जी, हमारा अगला मौजू है, अल्लाह पाक कुरान में फरमाता है कि वह इज़ इब्तला इब्राहीम रब्बुहु बिकलिमातिन, और जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम को उसके रब ने बाज बातों में आजमाया, इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने बाज बातों में आजमाया,
قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا, اور فرمایا میں تجھے انسانوں کا امام بناؤں گا. یہ بڑی اہم آیت ہے اور یہ ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کا اگلا اہم معاملہ ہے, اور اس میں ہمارے بھی بہت سے سوالوں کا جواب ہے اس آیت میں. ٹھیک ہے, اس آیت میں ابھی اس آیت کے پہلے حصے پہ رہتے ہیں. اللہ پاک فرماتا ہے, اور جب آزمایا ابراہیم کو اس کے رب نے بعض کلمات میں, بعض باتوں میں, فَأَتَمَّهُن, تو اس نے ان کو پورا کر دیا. تو اس آیت میں اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنے خاص پیغمبر ابراہیم علیہ السلام کے مختلف امتحانات اور ان میں ان کی کامیابی اور پھر ان کے انعام اور صلے کا بیان ہے. ٹھیک ہے, اب یہ اس کی تفسیر کی ہے, بہت ہی اچھی تفسیر لکھی ہے, میں آپ کو اس کے آپ کے لیے اس کو کاپی تھوڑا سا کیا ہے اور اس میں سے کچھ حصہ آپ کو سناؤں گا. معارف القرآن میں مفتی شفیع صاحب رحمہ اللہ, جو مفتی اعظم پاکستان رہے ہیں, اور ایک تفسیر ہے تفسیر روح القرآن, اس میں سے بھی بعض اقتباس آتے ہیں, بہت اچھا لکھا, اللہ پاک ان کو جزائے خیر عطا فرمائے, بہت خوبصورت کلام کیا ہے اس پہ. وہ کہتے ہیں کہ چند باتیں اس آیت میں غور طلب ہیں, ذرا غور کریں. ابراہیم علیہ السلام ہے اور اللہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے اس کو آزمایا. پہلی بات یہ ہے کہ امتحان کسی شخص کی قابلیت معلوم کرنے کے لیے لیا جاتا ہے, اور اللہ علیم و خبیر ہے, اللہ کو تو ہر چیز کا علم ہے, ہر چیز کی خبر ہے. کسی شخص کا کوئی حال, کوئی کمال, کوئی برائی, کوئی بھلائی اللہ تعالیٰ پر مخفی نہیں ہے, اللہ تعالیٰ سے تو چھپی بھی نہیں ہے. تو پھر اس امتحان کا مقصد کیا تھا, پہلی بات. اسی بات میں یہ بھی لکھا ہے کہ انہوں نے صاحب روح القرآن نے, کہ اگر کوئی شخص بغیر آزمائش کے منصب پہ قائم ہو سکتا تو ابراہیم علیہ السلام اس کے حقدار ہوتے ہیں, کیونکہ اللہ کے نبی تھے تو ان کی بھی آزمائش کی گئی. اللہ کے پیغمبر تھے, ابو الانبیاء ہیں, اولو العزم من الرسل ہیں, بہت کچھ ہے. ٹھیک ہے, اور ان کی بڑی بڑی تعریفیں وہ پڑھیں گے, پڑھتے بھی آ رہے ہیں, لیکن ان کا بھی امتحان لیا گیا. اس امتحان کا مقصد کیا ہے, نمبر ون. دوسرا یہ کہ یہ امتحان کس کس طرح لیا گیا, یہ دوسرا سوال ہے, کیا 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 سوالات تھے, کیا کیا عنوانات تھے. تیسرا سوال یہ ہے کہ پھر کامیابی ہوئی کہ نہ ہوئی, اور کیسی ہوئی کامیابی, کیسی ہوئی کامیاب تو ہو گئے تو اللہ نے شاید میں بتا دیا, مگر کیسے کامیاب ہوئے, کتنے نمبر آئے. آپ اس کو آسانی سے کے لیے کہہ سکتے ہیں کہ کتنے مارکس آئے ابراہیم علیہ السلام کے. ٹھیک ہے, چوتھا سوال یہ ہے کہ کیا انعام دیا گیا اور اس انعام کی کیا حیثیت ہے. ٹھیک ہے, وہ کیا انعام دیا گیا اور وہ اس کی حیثیت کیا ہے اس انعام کی. اور پانچواں سوال یہ ہے کہ اس انعام کے لیے ایک ضابطہ مقرر کیا گیا, اس کی کوئی تفصیل, تھوڑی سی زیادہ نہیں. ٹھیک ہے, کوئی تفصیل ہے اس کی. تو اب یہ پہلا جو سوال ہے کہ انعام, اس امتحان کا مقصد کیا تھا, نمبر ون. ٹھیک ہے, تو مفتی شفیع صاحب لکھتے ہیں کہ قرآن کے ایک لفظ ربہو نے اس سوال کو حل کر دیا ہے. رب کہتے ہیں, رب کے اصل معنی ہے کہ وہ جو کسی کو پروان چڑھائے. رب کے کیا معنی ہیں, رب کے معنی مالک کے بھی ہیں, خدا کو بھی کیسے کہتے ہیں رب, لیکن اصل میں اس کی جو مصدر ہے, جو روٹ ورڈ ہے نا, اس کے معنی ہے بڑھوتری, بڑھانا, چڑھانا. اسی لیے سود کو ربا کہتے ہیں, رے اور بے جب آتا ہے تو اصل معنی کیا ہے, بڑھانا, پروان چڑھانا. ٹھیک ہے, کسی چیز کو نشو و نما دینا. تو وہ کہتے ہیں کہ اس امتحان کے ممتحن خود اللہ سبحانہ وتعالی ہے, اور اس اللہ نے اپنے تمام اسماء حسنہ میں سے یہاں پر لفظ رب لایا ہے. اس کا مراد سے مراد ہے کسی چیز کو آہستہ آہستہ درجۂ کمال تک پہنچانا. جب انسان کو زندگی میں امتحانات آتے ہیں اس سے اس کو ترقی نصیب ہوتی ہے, اصل میں یہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اور میں جیسے عرض کر رہا تھا کہ اسلم صدیقی صاحب لکھتے ہیں کہ اگر کوئی شخص بغیر آزمائش کے منصب ہدایت پر اور منصب امامت پر فائز ہونے کا لائق ہوتا تو ابراہیم علیہ السلام ہوتے یا اور انبیاء اور رسل ہوتے, مگر یہ اللہ کی سنت ہے کہ جب کسی کو دنیا کی ہدایت کا کام سپورٹ کرتا ہے تو آزمائشوں سے گزارتا ہے تاکہ ان میں چند صفات پیدا ہوں اور پھر اپنے کمال کو پہنچیں. اس کے بغیر نہیں ہوتی, حالات کو پہنچے, حالات سے گزرے بغیر نہیں ہوتی, آٹومیٹیکلی نہیں پیدا ہوتی. اللہ چاہے تو کر سکتا ہے, مگر یہ اللہ کا طریقہ نہیں ہے. ٹھیک ہے, سب سے پہلی بات یہ ہے کہ آدمی کے اندر سوائے اللہ کے کسی کا خوف نہ ہو, اللہ کا خوف ہو اور اللہ کے سوائے کسی کا خوف نہ ہو, اور اللہ کی اطاعت کرے اور اللہ کے سوائے کسی کی اطاعت نہ کرے, اور صرف اللہ پہ بھروسہ کرے اور اللہ کے سوائے کسی پہ بھروسہ نہ کرے. یہ صفات ہیں جو داعی حق کے اندر ہونا ضروری ہے.
फिर चौथी अहम तरीन सिफत यह है, ये बहुत, और ये सिफत आदमी अगर ना हो तो आदमी दीन पर नहीं चल सकता, वो ये कि दुनिया उसके नज़दीक बिल्कुल हकीर हो जाए, दुनिया से बेइल्तिफाती, दुनिया का हकीर होना, ये सबसे अहम तरीन सिफत है, अल्लाह पाक हमें नसीब फरमाए। पाँचवीं सिफत है जिसके बगैर ये चौथी सिफत नहीं पैदा होती, ये जो दुनिया की से बेइल्तिफाती और दुनिया का हकीर होना उस शख्स के दिल में पैदा होता है जिसके दिल में पाँचवीं सिफत पैदा हो, और वो क्या है? आखिरत की हिर्स। आखिरत की हिर्स दिल, आखिरत की हिर्स वैसे बुरी चीज़ है, आखिरत की हिर्स पसंदीदा है, आखिरत की जो तमा है, तमा जिसे कहते हैं, हिर्स लालच, वो पसंदीदा है। आखिरत का लालच दिल में पैदा हो जाए, आखिरत दिल में आ जाए तो फिर दुनिया दिल से निकल जाती है, ठीक है, दोनों कठिन रहती हैं। जिस आदमी के दिल में दुनिया है इसका मतलब है इसके दिल में आखिरत नहीं है, समझ लें इस बात को, हो सकता ही नहीं है, ये दोनों एक दिल में कंबाइंड नहीं हो सकती। जिसके दिल में आखिरत है उसके दिल में दुनिया नहीं होगी, और जिसके दिल में दुनिया ही भरी हुई है उसके दिल में आखिरत नहीं हो सकती। कहता है वो, समझता है, हो सकता है इंसान समझता हो मैं बड़ा आखिरत को के लिए कोशिश करने वाला हूँ, लेकिन अगर दुनिया की मोहब्बत दिल में है इसका मतलब है कि अभी आखिरत दिल में नहीं आई, ठीक है। और ये बात कि दूसरे इंसानों की इस्लाह करने के लिए एक बड़ी हिम्मत, बड़ी जुर्रत और बड़ी हिकमत चाहिए, ये हिकमत और ये जुर्रत ये करने से आती है, ठीक है। जिस तरह वो मिसाल देते हैं कि जब आप साइकिल चलाते हैं, सीखते हैं पहले साइकिल चलाना, तो शुरू शुरू में आदमी गिरता है, तीन चार दफ़ा गिरता है, या कम से कम उससे वो डोलती है, उसको सही तरह चलानी चलाई नहीं जाती, वो आहिस्ता आहिस्ता कुछ दिन मशक करके फिर आती है, ठीक है ना। गाड़ी चलाते हैं तो पहले दो चार दिन तो क्लच नहीं सही तरह दबता है ना, ना गाड़ी का स्टीयरिंग कंट्रोल, हर चीज़ में टाइम लगता है, करने से आते हैं, है ना। अगर आप तैरना सीखना चाहेंगे पहले दिन माहिर तैराक नहीं बन जाएंगे, मशक करते रहेंगे तो आएगा ना। इसी तरह जो हिदायत का काम है, दीन की दावत का काम है, दीन पर खुद चलना और उसकी दावत देना, इसकी भी मशक करने से आता है, करने से आता है, बगैर करे किताब पढ़ के नहीं आता, ठीक है। और ये जिब्रील अलैहि सलाम का काम नहीं है कि वो आके कहते हैं भाई ये तरीका है, ये तो आपको करना पड़ेगा, ठीक है। जिब्रील अलैहि सलाम और अल्लाह सुबहान व तआला के हुक्म से इंसान को बहुत कुछ आता है, लेकिन बहुत से हालात से उसको गुजरना पड़ता है। ये अम्बिया अलैहि सलाम के बारे में अल्लाह की सुन्नत है, अम्बिया और तमाम सुलहा के बारे में ये अल्लाह की सुन्नत है, ऐसे ही हुआ है ना, आजमाइश से गुजरना पड़ता है। तो इसमें मकसद अजियत देना नहीं है, दुख में मुबतला करना नहीं है, बल्कि सलाहियतों का पैदा होना और उनको परवान चढ़ाना मुराद है, ये है इम्तहान का मकसद, ठीक है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की अल्लाह पाक ने तरबियत फरमाई और उन दर्जात और मकामात तक पहुँचाया कि वो अल्लाह के खलील बन गए, ये है इस इम्तहान का मकसद। नंबर टू, वो इम्तहान क्या क्या थे, वो हम सारे पढ़ते आए हैं तो तफसील में जाने की ज़रूरत नहीं है। वो पहला इम्तहान ये था कि मुशरिक घराने में पैदा हुए, और मुशरिक और उस मुआशरे का सबसे ऊंचा घराना बादशाह के बाद, है ना, वो चीफ पुजारी थे, हेड ऑफ मजहबी उमूर थे उनके वालिद, और माल दौलत भी बहुत थी और इज़्ज़त भी बहुत, पूरे मुआशरे के इंतहाई इज़्ज़तदार आदमी थे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम उनके बाद वो इज़्ज़त और माल हासिल कर सकते थे, उन्होंने सिर्फ अल्लाह की खातिर, इस खातिर कि मैं अल्लाह की इताअत करूँगा और अल्लाह के सिवा किसी की इताअत नहीं करूँगा, और ये सारा हमारा काम ये झूठा है और ये गलत है बुतों की पूजा, उन्होंने उस सारे अपने हाथ में आई हुई दौलत और इज़्ज़त को ठोकर मार दी, और एक मुश्किल और तकलीफ दे ज़िंदगी जिसमें उन्होंने कैद भी देखी, ताने भी सुने, बुरा भला भी कहा गया, हो सकता है यकीनन मारपीट भी की गई होगी, कैद में इज्जत में एहतराम से नहीं रखा जाता, खसूसन जिस आदमी को कत्ल करना मकसूद हो, ठीक है। पूरे मुआशरे में ताने सुने, बुराइयाँ बुरे भले कहे गए, सब कुछ किया गया, बादशाह के दरबार तक उनके अपने सगे बाप ने बादशाह के दरबार में उनकी शिकायत की, ठीक है, और बाप ने धमकियाँ भी दी कि पत्थर मार मार के तुझे रिजम कर दूंगा, तुझे पत्थर मार मार कर निकाल दूंगा, ये करूँगा वो करूँगा, और वह सब उनके साथ हुआ, और बिलआख़िर उनको आग में फेंक दिया गया, और इनमें से एक एक चीज़ उन्होंने बर्दाश्त की, ऐसे ही हुआ ना। फिर यहाँ से निकले, जब इससे बच गए तो हुक्म हुआ कौम छोड़ दो, पहले अरसा दराज तक कौम के साथ उन्होंने बेचारों को समझाने की कोशिश की, मुँह मारी की, बहुत समझाया, नहीं समझा, एक आदमी भी नहीं माना। जब आग से बच गए तो एक उनकी बीवी साहिबा और एक हज़रत अलैहि सलाम, पूरी कौम में से ये दो अफराद ईमान लाए। उलमा ने लिखा है कि जब लूत अलैहि सलाम ईमान लाए, ये बड़ी अहम बात है, तो ये नहीं है कि बाकी कौम वाले अंधे थे कि उन्होंने देखा कि एक आदमी आग में गिरा और बच गया है, ठीक है, और इतना बड़ा मुजज़ा उन्होंने देखा, सवाई लूत अलैहि सलाम के कोई ईमान नहीं लाया। तो इस
बहुत से और नौजवान होंगे और बहुत से और लोग होंगे जिनके दिलों में आया कि बंदे कोई है तो सच्चा है, और ये बंदा एक तो बातें सच्ची कर रहा था, ऊपर से अल्लाह ने इसका मौजजा भी दिखा दिया है। लेकिन ये हिम्मत किसी एक शख्स में पैदा ना हुई सिवाय लूत अलैहिस्सलाम के, कि वो ये रिस्क लेता कि कहता कि मैं भी इब्राहिम का साथ का साथी हूँ, क्योंकि ये डर था कि पकड़ के मुझे भी आग में फेंक देंगे या मार डालेंगे, ठीक है ना। तो इस डर से पूरी कौम ने, एक शख्स ने भी उनका साथ नहीं दिया, इन दो लूत अलैहिस्सलाम के, चलो बीवी साहब तो अपने शौहर के साथ थी। तो ये अक्सरियत यही करती है कि हक का साथ नहीं देती, ये याद रखें, अक्सरियत हक का साथ नहीं देती और अक्सरियत नुकसान में रहती है, ये बात है। ये बेवकूफ़ी करती है, अल्लाह को पसंद है कि आप हक का साथ दें चाहे आप अकलियत हो, नंबर वन। बहरहाल वहाँ से निकले, कहाँ कौम छोड़ दो, ख़ानदान छोड़ दो, मुल्क छोड़ दो, शाम चले गए, फिर मिस्र गए, फ़लस्तीन गए, मक्का मुकरमा कैसे पहुँचे, ठीक है। रवायत में आता है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आके कहा कि जी आपको हुक्म मिला है कि एक और जगह जाना है, बीवी बच्चे को एक और जगह लेके जाना है, ये नहीं बताया कहाँ ले जाना है, चले जी हुक्म आ गया तो ठीक है। अब ये थोड़ी पूछा है हमें कहाँ जाना है, कब जाना है, कितने बजे तैयार हो जाऊँ, ठीक है, कल नहीं जाना, कल मुझे काम है, परसों चलेंगे, ठीक है। कोई भागे से बहानेबाजी नहीं की, कोई मुझे बताओ तो सही कितनी दूर है, ठीक है, कुछ नहीं कहा उन्होंने, कहा अच्छा ठीक है चल, ये भी नहीं पूछा कहाँ जाना है। रवायत में आता है कि वो चलते गए, अब जिब्रील अमीन आए और दोनों को, मियाँ बीवी को और छोटे बच्चे के इस्माइल अलैहिस्सलाम को साथ लेकर चल पड़े। तो गालिबन जिब्रील नज़र नहीं आ रहे होंगे हज़रत हाजर अलैहिस्सलाम को, तो वो कहते हैं, रवायत में आता है कि रस्ते में कोई सरसब्ज जगह आती, कोई बस्ती आती, तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम पूछते यहाँ रुकना है, वो कहते नहीं आगे चले। फिर एक कोई बस्ती है, कोई सरसब्ज जगह आती जहाँ पर लोग, जहाँ की आबादियाँ होती हैं इंसानों की, तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम पूछते यहाँ रुकना है, जिब्रील फरमाते नहीं यहाँ नहीं रुकना और आगे चले। हत्ता के चलते चलते बिल्कुल एक बेआबान बेआबो गया, बिल्कुल सुनसान वीरान एक वादी आई जिसके दरमियान में थोड़ी सी मट्टी उठी हुई थी, एक टीला जैसा बना हुआ था और कुछ नहीं था उधर, ऐसे ही था ना। वहाँ आके कहा कि यहाँ रुकना है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम हैरान हुए मगर कहा एक लफ्ज़ नहीं कहा, रुक गए। फिर कहा कि आपके लिए हुक्म यह है कि आप वापस चले जाए, बीवी बच्चा यहाँ छोड़, बीवी और बच्चा यहाँ छोड़ते हैं इस दहशतनाक किस्म की जगह में, उसको तो ऐसी खौफनाक जगह थी ना जहाँ पे इंसान कैसे अंदर आ सकता है। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फिर ये नहीं पूछा कि अच्छा इनके लिए मैं कोई ज़रा एक मकान तामीर कर दूँ कुछ दिन रह के, है ना, थोड़ा सा एक पानी का कुआं खोद देता हूँ, थोड़े से दो चार और काम करता हूँ, ठीक ये कुछ नहीं, कुछ नहीं कहा, खामोशी से चल पड़े। और बीवी पूछती रही बेचारी मुझे कहाँ छोड़ के जा रहे हो इस बच्चे के साथ, तो जवाब देने के भी, क्योंकि हुक्म था वापस जाओ, जवाब देने का हुक्म नहीं था, ये नहीं हुक्म नहीं था कि जवाब ना दो, बस हुक्म था कि वापस चले जाओ, जितना हुक्म था वही करना है, जवाब भी ना दें। वो भी अल्लाह की बंदी खलीलुल्लाह की बीवी थी, उन्होंने आखिरकार पूछा, हम ये पहले पढ़ चुके हैं, उन्होंने आखिरकार पूछा भी कि अच्छा ये बताओ अल्लाह ने हुक्म तो नहीं दिया, उन्होंने कहा हाँ अल्लाह ने हुक्म दिया, जाओ बस ठीक है अल्लाह में ज़ाया नहीं करेगा, ये हम सारा पढ़ चुके हैं। ये हुआ, फिर वो जो बच्चा 86 साल में पैदा हुआ था इतनी उम्र के बाद, वो 12-13 साल का हो गया तो हुक्म आया कि इसको ज़िबह कर दो, वो हम पिछली दफ़ा पढ़ चुके हैं, उसके लिए भी राज़ी हो गए। फिर कहते हैं 80 साल की उम्र में हुक्म आया कि अपने सरकमसीजन करो, खतना करो, खत ठीक है। तो उन्होंने फौर जो ही ऑर्डर आया, जो करीब तरीन उनको तेज़ धार आला मिला, उससे उन्होंने उसकी अपनी सरकमसीजन कर ली, हत्ता कि अल्लाह ताला, और उस पर उनका खून बहुत बहा और काफ़ी तकलीफ हुई, तो अल्लाह ताला ने उन्हें दरिया फरमाया कि तुमने मेरे बंदे तुमने जल्दी की, तो वरना हम तुम्हें इसका सही आला बताते हैं। तो रिवायत में आता है कि उन्होंने इसकी अल्लाह मैंने पसंद नहीं किया कि मुझे हुक्म मिले और मैं उसमें ताखीर करूँ, है ना। तो उस अल्लाह के बंदे ने हुक्म मानते थे और फौरन मानते थे, देर नहीं करते थे। तो ये सारा उन्होंने देखा और पता नहीं क्या किया बेचारों ने, पूरी दुनिया में गश्त लगाया, मिस्र से लेके इराक तक और फ़लस्तीन और शाम और पता नहीं कहाँ कहाँ गए, पूरी दुनिया में फिरे और लेकर दीन की तबलीग करते थे और अक्सरियत उन पर ईमान नहीं लाई, ठीक है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की उम्मत का कोई जिक्र नहीं मिलता, ठीक है, बाकी सब की मिलता है कि कुछ उनके कुछ साथी थे ईमान वाले और उनके साथ हिजरत किए सारा, है ना, बाकी सब अंबिया का मिलता है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम का कोई ऐसा जिक्र नहीं मिलता कि उनके कोई साथी बने कि जो उनके साथ फिर चलते फिरते घूमते काम करते थे, है ना। जैसे नूह अलैहिस्सलाम के साथी थे ना, हूद अलैहिस्सलाम, सालेह अलैहिस्सलाम, इनके साथी थे सबके, इब्राहिम अलैहिस्सलाम का कोई साथी नहीं था सवाई लूत अलैहिस्सलाम के, या फिर उनके बच्चे पैदा हुए, और किसी का तज़किरा नहीं मिलता, होंगे वल्लाह आलम। तो ये बड़े बहुत ही कड़े और सख्त इम्तहान थे जिनसे इब्राहिम अलैहिस्सलाम गुजरे हैं। अच्छा, और बहुत सी उनको
तरह तरह के अहकामात और उनको आमाल भी सिखाए गए, कहा गया भाई ये सारे आपने करने हैं। हज़रत इब्ने अब्बास रहमतुल्लाह फरमाते हैं, उनकी एक रिवायत है कि पूरा इस्लाम 30 हिस्सों में है, पूरे इस्लाम के 30 नुकात हैं, ठीक है, 10 सूरह तौबा में हैं, 10 सूरह अहज़ाब में हैं और 10 सूरह मोमिनून में हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इनमें से हर चीज़ का पूरा पूरा हक अदा किया और इन सब इम्तहानात में पूरे उतरे और कामयाब रहे, ठीक है। इब्ने अब्बास रहमतुल्लाह की रज़ियल्लाहु अन्हु की एक तफसी के कौल है। अब सुन लें, ये सिफात सुनने वाली हैं, जल्दी से सुन लें। सूरह तौबा में जो 10 सिफात हैं वो हैं, सबसे पहले अल्लाह के हाथ अपनी जान को फरोख्त कर देना जन्नत के बस। सबसे पहले क्या है, जन्नत के एवज़ अल्लाह के हाथ अपनी जान को फरोख्त कर देना। दूसरी है कसरत से तौबा करना, अल्लाह की कसरत से इबादत करना, हम्द करना अल्लाह की, रोज़े रखना, रुकू करना, सजदे करना और नेक बातों की तालीम देना और बुरी बातों से रोकना और अल्लाह के हदूद की हिफाजत करना, ना खुद तोड़ना और अगर कहीं टूटते देखें तो उसके बारे उस पर आवाज़ उठाना। असल में हाफिज़ून अली हदूदुल्लाह की ये मुराद है, ख़ुद भी अल्लाह के हदूद की हिफाजत करना और अगर कहीं टूट रही हो तो उस पर कम से कम इंसान आवाज़ उठाए। ये है कि 10 सिफात है सूरह तौबा की। ये सूरह तौबा की आयत नंबर 111 और 12 है, इसको आप में से ज़रूर हर शख़्स ख़ुद भी पढ़ें। और सूरह मोमिनून की जो आयत है वो है आयत नंबर गालिबन सूरह मोमिनून की आयत है, हाँ 1 से 11 तक शुरू ही है बिल्कुल। और वो है ईमान लाना, अपनी नमाजों में खुशू व खुजू अख्तियार करना, नमाज में खुशू होना इतनी अहम बात है, हमें उसकी खबर ही नहीं अक्सरियत को, ठीक है। और लघव बातों से दूर रहना, ख़ुद को पाक रखना या ज़कात करने वाला बनना, अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करना सिवाय बीवियों के और मिल के यमीन के, और अपनी अमानतों और अपने अहद की पासदारी करना और अपनी नमाजों की पाबंदी करना। और सूरह अहज़ाब में है, सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 35 है कि मुसलमान होना, मोमिन होना और फर्माबरदार होना, सच्चा होना, सब्र करने वाला होना, अल्लाह से खौफ करने वाला होना, खुशू रखने वाला कह लीजिए, खुशू रखने वाला और खैरात करने वाले और रोज़े रखने वाले और अपने शर्मगाहों की हिफाजत करने वाले और कसरत से अल्लाह को याद करने वाले, ठीक है। ये मैंने आपको सिर्फ 30 सिफात गिनवाई हैं, ये आप ज़रूर भी ज़रूर जिन जो मैंने आयत कोट किए हैं सूरह मोमिनून, सूरह अहज़ाब और सूरह तौबा में ज़रूर जाके इनको ख़ुद भी पढ़ें, ठीक है। इन सारे उमूर में इब्राहीम अलैहिस्सलाम पूरे उतरे, ये सारा कुछ उन्होंने किया। और तफ़हीमुल क़ुरान में लिखते हैं कि अल्लाह ताला ने उनके जितने इम्तहान लिए, जितनी उनसे कुर्बानी, हर जिस चीज़ की कुर्बानी की उनको उनको हुक्म दिया गया उन्होंने वो कुर्बान कर दी। वो लिखते हैं उनकी ज़िंदगी सरासर कुर्बानी ही कुर्बानी थी। दुनिया में जितनी चीज़ें ऐसी हैं जिनसे इंसान मोहब्बत करता है, उनमें से कोई चीज़ ऐसी नहीं थी जिसे इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की खातिर कुर्बान न किया हो। हर वो चीज़ जिससे इंसान मोहब्बत करता है, औलाद, घर, माँ बाप, ओहदा, दौलत, इज़्ज़त, हर चीज़, बेगम, ठीक है, जो मर्जी, मुल्क, रिश्तेदार, वॉट एवर, हर हर चीज़ उन्होंने अल्लाह की खातिर कुर्बान कर दी। और दुनिया में जितने ख़तरात ऐसे हैं कि जिनसे आदमी डरता है, उनमें से कोई ख़तरा ऐसा नहीं है जिसे उन्होंने अल्लाह की राह में झीला ना हो। आदमी डरता है मेरी बेइज्जती ना हो जाए, बेइज्जती उन्होंने खूब कराई, खूब बुरा बुरा भला बुरा भला कहा गया, है ना। आम आदमी के लेवल से लेकर बादशाह के दरबार तक उनको खूब बुरा भला कहा गया, वहाँ तक भी जाके ये भी हुआ, पूरे मुल्क में उनका नाम फैल गया कि ये बहुत ही बुरा आदमी है, हमारे बुतों का दुश्मन है, ये है वो है, सब ऐसी हुआ। उन्होंने खूब उनके ख़िलाफ़ मुहिम चलाई और फिर जान का ख़तरा था उनको, उन्होंने अपनी तरफ से उनको मार डाला, है ना। और कैसे मारा, इंतहाई तकलीफ़देह तरीके से आग में फेंक के मारा, वो अल्लाह ने बचा लिया, एक अलग बात है। उस अल्लाह के बंदे ने वो हर ख़तरा बर्दाश्त किया अल्लाह की राह में, ठीक है। तो ये है उनकी ज़िंदगी, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी से हमें सबक मिलता है कि हमें भी अल्लाह की राह में जिस चीज़ का हुक्म मिले, ये मत देखें कि दुनिया का फ़ायदा हो रहा है या दुनिया का नुकसान हो रहा है, अल्लाह का हुक्म पूरा कर डाले। हो सकता है नुकसान आए, आता है नुकसान, आता है, क्यों नहीं आता। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बेशुमार नुकसान आए, ये सारी चीज़ें नुकसान हुआ ना,
तो कोई बात नहीं, अगर आखिर पे जन्नत है तो कोई नुकसान नहीं। तो खैर वो पास हुए, कितने पास हुए, कितने नंबर लिए? कुरान में अल्लाह पाक फरमाता है वह इब्राहिम अल्लज़ी वफ़ा, वो इब्राहिम जिसने के पूरा कर दिखाया। तो उलमा ने लिखा है कि वो हर इम्तहान में मुकम्मल और 100% कामयाब हुआ है। वफ़ा का मतलब है उसने पूरा कर दिया, काम बेहतरीन किया। चौथा सवाल ये है कि इनाम क्या मिला? तो अल्लाह ने फरमाया इन्नी जाइलुका लिन्नास इमामा, मैं तुझे तमाम इंसानों का इमाम बनाऊँगा, इमाम और पेशवा बनाऊँगा। और ये इमामत और पेशवाई सिर्फ दुनिया में नहीं है, दुनिया में भी है और आखिरत में है, ठीक है? तो ये हमेशा हमेशा की उनको, और ये इमामत और पेशवाई आप में से और मुझ में से, हम में से भी हर शख्स को हासिल हो सकती है, उतनी बड़ी ना सही उससे कम लेवल पर, अपने लेवल पर हासिल हो सकती है। हो सकती है कि नहीं हो सकती? हो सकती है ना। अल्लाह पाक ने ये दुआ सिखाई है कि नहीं, रब्बना हबलना मिन अज़्वाजना व ज़ुर्रियातिना क़ुर्रता अयुनि वज़अलना लिलमुत्तकीना इमामा, अल्लाह हमें तो मुत्तकीन का इमाम बना। तो अगर हम इब्राहिम अलैहिस्सलाम के तरीके पर चलेंगे, अल्लाह हमें मुत्तकीन का इमाम बनाएगा। याद रखें क़यामत के रोज़ भी इमाम होंगे, बहुत से लोग मुत्तकीन के मुत्तकीन होंगे और उनके इमाम होंगे। और हत्ता के जन्नत में भी ये होगा कि कुछ जन्नतियों के हर कुछ हिस्से का एक शख्स बड़ा होगा उनका, वहाँ पे भी ये होगा। पूरे मोहल्ले के बड़े होते हैं जी, ज़िम्मेदार लोग होते हैं, वो भी होंगे वहाँ पे, ठीक है? वो वही होंगे जो लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाया करते थे, ज़ाहिर है। तो ये काम अल्लाह पाक हमें नसीब फरमाए। ये वो ओहदा है जिसकी तो ख्वाहिश करनी पसंदीदा है, वैसे दुनिया में ओहदा और मनसब तलब करना बुरी चीज़ है। आखिरी बात यह कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जब ये इमामत का मनसब मिला तो उन्होंने कहा अल्लाह जी मेरी औलाद को भी दें। अब ये इंसान की फितरत है कि उसको अपनी औलाद से मोहब्बत होती है ना। तो उन्होंने पूछा ममिन ज़रूरी थी अल्लाह, और मेरी औलाद के लिए भी ये वादा है, मुराद ये पूछा अल्लाह जी मेरी औलाद को मिलेगा। अल्लाह पाक ने आगे से क्या फरमाया, ला यनाल वहद ज़ालिमीन, मेरा अहद जो है मिलेगा लेकिन जो तेरी औलाद में से ज़ालिम होंगे उनको नहीं मिलेगा। यानी इसका ताल्लुक अमल से है। अगर आप इब्राहिम अलैहिस्सलाम की औलाद हैं और नेक अमाल वाले हैं फिर आपको ये मनसब मिलेगा, और अगर आप इब्राहिम अलैहिस्सलाम की औलाद हैं और आपके अमाल बुरे हैं तो फिर नहीं मिलेगा, ठीक है? ये अल्लाह ने, यानी इतने बड़े आदमी के भी अगर आप बेटे हैं तो अगर ज़ालिम और नाफरमान हुए, अल्लाह के फरमाबरदार ना हुए, तो फिर आपको ये वादे नहीं है, ठीक है? तो ये जो लोग समझते हैं कि जी हम फलां की औलाद हैं और फलां के मुरीद हैं और फलां के मानने वाले हैं तो हमें तो फलाँ बख्शवा लेगा और फलाँ बख्शवा लेगा, और लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ऐसी बातें करते हैं कि जी वो हमें बख्शवा लेंगे, तो ये सहारे दुरुस्त नहीं है। और अल्लाह ने ये सिखाया कि भाई अमल ज़रूरी, अमल आपने ख़ुद करना है, उस अमल के बाद शिफात और बाकी चीज़ों का मामला है। ये हम मेरा ख्याल है आज यहाँ कितना टाइम हो गया, मेरा ख्याल टाइम हो गया है। तो ये हमने उनका इमामत पर फायज़ होने का जो किस्सा है वहाँ तक पढ़ लिया है। अगली दफ़ा इंशाल्लाह खाना काबा की जो तामीर है उसका किस्सा पढ़ेंगे। अल्लाह पाक हमें अमल की तौफीक अता फरमाए और इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सीरत को समझने, उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, आखिरत में और जन्नतुल फिरदौस में उनका साथ नसीब फरमाए। आमीन। सुभानकल्लाहुम्मा वबिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तग़फिरुका व नतूबु इलैक।